हेलो गाइस, नमस्ते, स्वागत है सबका फिर से एक नए वीडियो में। सो गाइस, आज हम बात करने वाले 50,000 मतलब 50,000 के अंदर आने वाला गेमिंग सीपीयू प्लस मॉनिटर मतलब पूरा पीसी बिल्ड हो सकता है। मैं आपको पूरा बताऊंगा आपको इसमें हमने क्या क्या यूज़ किया है। पहले तो हम शुरुआत करते हैं अपने सीपीयू से, जिसमें हमने यूज़ किया है AMD Ryzen 5 का प्रोसेसर 5600G। ये हमने यूज़ किया है प्रोसेसर, मतलब AMD Ryzen 5 5600G हमने इसमें प्रोसेसर यूज़ किया है। आई होप कि आपको दिख रहा होगा। तो ये हमने प्रोसेसर यूज़ किया है AMD का, ठीक है। उसके साथ हमने इसको हम रखते हैं साइड पे, क्योंकि भाई देखो बीच में नहीं रखेंगे, जगह कम है हमारे पास। ये मैंने मॉनिटर चालू नहीं किया है क्योंकि बिकॉज इसमें अब कहाँ लगा होगा, ये बोर्ड है और इसकी भी 3 पिन है और इसकी भी 3 पिन ही है, तो इसमें हम नहीं लगा सकते ठीक है, एक ही बोर्ड में। इसकी वजह से मैंने ये नहीं लगाया और चालू किया है, वो मैं वीडियो क्लिप लगा दूंगा बीच में, ठीक है। ये प्रोसेसर हो गया अपना, इसको हम रखते हैं साइड पे, इसको हम साइड पे रख दिया। बट अब हम बात करते हैं इस मदरबोर्ड की। तो टफ गेमिंग बी 550ME ये हमने मदरबोर्ड यूज़ किया है, आप जैसे कि देख पा रहे होंगे। इसमें वैसे तो बहुत अच्छे फीचर आते हैं। हमको ये पड़ा 13,900 का कुछ मुझे पड़ा है मदरबोर्ड, ठीक है। तो इस मदरबोर्ड में वैसे तो बहुत अच्छे है। 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं आपको यहाँ पे लगाते हुए। 128GB की कुछ स्पेसिफिकेशन है रैम की, ठीक है। 4 रैम स्लॉट इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी वैसे तगड़ा है, बस इसमें एक थोड़ी सी कमी है कि इसमें आपको वाईफाई का सपोर्ट नहीं मिलेगा। वाईफाई आप नहीं लगा सकते इसको सीपीयू को डायरेक्ट बिना इसको यूज़ करें, इसलिए हमने इसमें ये यूज़ किया है वाईफाई के लिए, जो हमको कुछ 500 रुपये में पड़ा, ठीक है। क्यूसिस कुछ नाम का ये प्रोडक्ट है वाईफाई का। क्या है ये, वायरलेस नैनो यूएसबी अडेप्टर, जिसकी आपको 500 रुपये के आसपास मिल जाएगा आपको ये। और ये यूज़ करके छोटा सा है यार, आप यहाँ पे देख लो, बहुत छोटा सा है। इसको आप लगाने से आपका वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा आराम से, ठीक है। और ये कुछ 150 MB का कुछ स्पीड देता है, ठीक है, 150 MB पर सेकंड। बाकी इसको भी रखेंगे हम साइड पे, और मदरबोर्ड को भी और थोड़ी इन्फॉर्मेशन बताता हूँ आपको। तो मैं आपको और इसकी और थोड़ी इन्फॉर्मेशन बताऊँ तो भाई वही है कि इसमें आप DDR4 रैम लगा सकते हो। आप 4 रैम लगा सकते हो, जिसकी आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्पेसिफिकेशन आप रख सकते हो 128GB की, मतलब 32 GB की लगा लो या 64 की लगा लो, कौन सी भी लगा, 128 तक आपको इसको सपोर्ट करेगा, इसमें सपोर्ट करेगा आपकी रैम, ठीक है। तो ये कुछ स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छे स्पेसिफिकेशन है। आपको और भी चाहिए तो गूगल पे जाके सर्च कर लो, मिल जाएगा, ठीक है। कुछ मदरबोर्ड में आपको दिखाऊंगा बाद में, सिनेमैटिक कुछ दिखाऊंगा इसके अंदर के, क्योंकि ये मैंने पीसी बिल्ड करके लिया है, तो मैंने खुद नहीं किया। तो मैं के फोटो मेरे पास होंगे तो लगा लूँगा, ठीक है। तो मैं गया था वहाँ पे बिल्ड करते वक्त। उसके बाद इसको रखेंगे हम साइड पे। अब बारी आती है रैम की। तो ये हमने XPG गेमिंग रैम लगाई है, जो 8GB की है। मुझे कुछ 2000 की पड़ी, मतलब 2500 की आसपास पड़ी है मुझे रैम, तो आप लगा लो। मैं और एक लगाऊंगा, अभी मंगाई है तो ऑनलाइन आई नहीं है, तो ये मैंने तो ये वहाँ ऊपर से ही लगाई है उनके यहाँ से। अब मैं लगाऊंगा, खुद लगाऊंगा, कोई ज़्यादा झंझट तो है नहीं इसमें, सिर्फ लगाने का है अंदर, बाकी कुछ में है नहीं, ठीक है। तो इसको भी रखेंगे हम साइड पे। उसके बाद आते हैं हम पावर एडेप्टर, जो पावर सप्लाई जो आते हैं हमको, जिसमें हम SMP बोलते हैं उसको, या कुछ और भी बोलते होंगे। यहाँ पे सुपर साइलेंट पावर सप्लाई लिखा है, जो हमने यूज़ किया है VIP 500 वोल्टेज का। तो इसकी कुछ मुझे प्राइस पड़ी 2200 रुपये, 2200 रुपीज़ कुछ ऐसी कुछ प्राइस पड़ी इसकी, मतलब ज़्यादा ही, उतनी नहीं, थोड़ी ज़्यादा ही है बस भाई, मुझे पड़ी और मुझे याद नहीं उतनी। बट टोटल इसकी प्राइस है मुझे 50,000, ठीक है। 50 भी नहीं, 46, 48, 47, 48,000 पड़ी मुझे, ठीक है। तो और ये हुआ हमारा पूरा CPU, ठीक है। इसमें CPU हुआ। उसके बाद आते हैं हम मॉनिटर की तरफ। मॉनिटर हमने यूज़ किया लिया है, मंगाया है खुद ऑनलाइन। तो ये हमको जेब्रॉनिक का मिल लिया है, ये देखो, ज़ेब्रा का फुल HD हमने मॉनिटर लिया है, जो मुझे कुछ 6000 का पड़ा, आपको ऑनलाइन पे मिल जाएगा। ये 22 इंच का मॉनिटर है, ठीक है। बाकी को ये हमने कैबिनेट यूज़ किया है, ठीक है। इस कैबिनेट का आपने कुछ नाम देख लो, इसका कैबिनेट का नाम है ANT Esport, और ये IC311MT कुछ ऐसा नाम है इसमें। तो आप देख लेना, गूगल पे जाके सर्च करके मिल जाएगा आपको पहले से ही 3 फैन देखने को मिल जाएंगे इस कैबिनेट पे, 3 फैन लगे हुए मिल जाएंगे आपको। बाकी मॉनिटर है,
22 इंच का ही मॉनिटर है, ठीक है, ये हमने यूज़ किया। बाकी यार सिनेमैटिक चेक कर लो, उसके बाद प्राइस रेंज बताऊंगा मैं आपको सबकी, ठीक है। तो ऑलरेडी गाइस देखो आपने सिनेमैटिक तो देखी होगी। तो अब ये पूरी प्राइस लिस्ट है जो मैंने बनाई है, आपको दिखा देता हूँ पूरी प्राइस लिस्ट। ये अपना प्रोसेसर है Ryzen 5 5600G हमने यूज़ किया है इसमें प्रोसेसर। तो इसकी प्राइस है 13,950 रुपीज़। उसके बाद मदरबोर्ड आता है अपना Asus TUF Gaming B550M नहीं E ऐसा कुछ है, तो आप वीडियो में देखो। उसके बाद उसकी प्राइस है 14,250 रुपीज़। यहाँ पे लिख देता हूँ आसूस का मदरबोर्ड है, आसूस ओके टफ गेमिंग, ये आसूस टफ गेमिंग मदरबोर्ड। उसके बाद रैम हमने 8 GB की 2 रैम यूज़ की है। ये देखो 2800 की एक रैम है जिसकी प्राइस हो जाती है 2 रैम की 5,700 रुपीज़, 5,700 रुपीज़ 2 रैम की प्राइस है, ठीक है। उसके बाद कैबिनेट हमने यूज़ किया है 4,000 का। SMPS की प्राइस अपनी 2,300 रुपीज़। कैबिनेट और SMPS मतलब थोड़ा महंगा है, क्योंकि देखो हमको फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड भी यूज़ करना है, तो इसलिए मैंने SMPS थोड़ा महंगा ही रखा। इसको अपने ग्राफिक्स कार्ड की भी एक वायर होती है जो हमको कनेक्ट करनी पड़ती है SMPS के साथ, तो इसको वो कनेक्ट होती है, ठीक है। तो उसके बाद SSD की बात करें तो 500 GB NVMe यूज़ किया है हमने 3,950 रुपीज़। और उसके बाद मॉनिटर हमने जेब्रॉनिक का लिया है 22 इंच फुल HD। उसकी प्राइस है 5,500 रुपीज़, बहुत लो प्राइस का ही है। आप मैं लिंक दे दूंगा जेब्रॉनिक की उस मॉनिटर की। मतलब इस प्राइस रेंज में यही एक मॉनिटर है जो मुझे अच्छा लगा। मैंने बहुत सोचा ऑनलाइन पे, लेकिन मुझे यही लगा। और ऑफलाइन पे देखोगे तो नहीं, ऑफलाइन पे इसकी प्राइस मुझे तो लगता है 8-9 हज़ार में तो मिल ही जाएगा, बहुत महंगा मिलेगा, क्योंकि मैंने 5,500-6 हज़ार तक मैंने जो देखे मॉनिटर सब डब्बा ही थे ना। फुल HD कोई भी नहीं था, सब डब्बा थे। 18 इंच के मॉनिटर थे। और यही एक ऐसा मॉनिटर है जो 22 इंच का आता है, उसके साथ फुल HD मिलता है और सिर्फ 5,500 में कुछ मैंने उसी प्राइस के बीच में लिया था। तो इसकी पूरी टोटल निकाली है, तो इसकी पूरी टोटल हो जाती है 49,650 रुपीज़, मतलब 350 रुपीज़ कम 50,000 के लिए। तो ये कुछ हमारा पूरा प्राइस लिस्ट है। अच्छा लगा तो यार मैं इसकी सबकी लिंक दे दूँगा अपने डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आप जाके बाय कर सकते हो, लगा दूँगा। तो ये है अपनी प्राइस रेंज पूरी। इसलिए रेंज भी देखी होगी और सिनेमैटिक भी देखे होगे। तो क्लोज करते हैं इस वीडियो को। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि आपके पैसे से वीडियो आते रहेंगे, ठीक है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।